Hello and welcome kids once again to SST classes of grade 5. And in this part of the video kids, I am further going to explain chapter number 11 which we were doing, that was about the journey of machines. Okay, so we were doing about the machines, the topic which I was discussing with you, that modern machines which we use. Okay, whether the machine we are using in the industries or factories or at home or as for machines making cooking easy, then in the bathroom, then for lifts and lifting purpose, then machines on land or road, okay, then machines on the water make navigation powerful. So up to this topic I have discussed with you. So today I have to start the next subtopic of this chapter, that is machines in the air, and it is given in page number 83 of my SST book. Okay, now machines in the air, that means we are talking about the means of air transport. Okay, jo hawai yatayat ke sadhan hai, okay, that are the machines in the air. Now large passenger and military aeroplanes and helicopters are among the most complicated machines of all. Complicated means jatil, matlab jisme bahut sare mechanical parts, machinery parts, engines wagera fit hote hain. So we are talking about that type of machines. So large passengers means large number of people, jo large numbers of, more numbers of passengers hote, passengers means yatrigan. Okay, so large number of passengers ke liye, aur jo military aeroplanes hote hain, jo bade bade aeroplanes aap dekhte ho, aur jo military aeroplanes hote, matlab jo sena wagera jo apne aircraft, jet aircrafts wagera use karti hai, jo military purpose ke liye use hote hain, theek hai, हमारे हमारे जो सैनिक है जो वो यूज करते हैं. एंड हेलीकॉप्टर्स, एंड इवन द हेलीकॉप्टर्स, दे आर अमोंग द मोस्ट कॉम्प्लिकेटेड मशीन्स ऑफ ऑल. अगर हम सारे मशीन्स की बात करें तो सबसे ज्यादा जो जटिल मशीन्स होते हैं, जो सबसे ज्यादा जिसमें मैकेनिकल पार्ट्स फिट होते हैं, बहुत सारे कल पुर्जे लगे होते हैं, उनके मशीनरी पार्ट्स होते हैं, सो दैट इज मेकिंग देम कॉम्प्लिकेटेड. ओके, तो दीज आर सम ऑफ द कॉम्प्लिकेटेड नेम मशीन्स, लाइक मिलिट्री एरोप्लेन्स, large passenger aeroplanes, military aeroplanes and helicopters with thousands of mechanical and electronic parts. Now you can understand why these machines, why these means of air transport or machinery machines, they are termed as complicated machines, kyunki unme hazaron ki sankhya mein, thousands of unke mechanical and electronic parts lage hote hain in machines ke andar. ओके, इस एरोप्लेन या मिलिट्री एरोप्लेन के अंदर हजारों की संख्या में, इन थाउजेंड्स नंबर्स, देयर आर मैकेनिकल एंड इलेक्ट्रॉनिक पार्ट्स, जो मशीन्स के मैकेनिकल पार्ट्स होते हैं जो उस मशीन को वर्क करने में, ऑपरेट करने में, मूव करने में हेल्प करते हैं. ओके, तो दीज आर देयर थाउजेंड्स ऑफ मैकेनिकल एंड इलेक्ट्रॉनिक पार्ट्स. ऑल एरोप्लेन्स यूज विंग्स टू लिफ्ट देम. जितने भी एरोप्लेन्स होते हैं वो अपने विंग्स, आप उनके साइड में एक एक्सटेंडेड स्ट्रक्चर्स देखोगे, ठीक है, आपने देखा भी होगा, तो दीज आर कॉल्ड द विंग्स ऑफ एरोप्लेन, जो उनको लिफ्ट देम ऑफ द ग्राउंड, मतलब जमीन से उठाने में, टेक ऑफ करने में उन्हें हेल्प करते हैं. एंड एंजिन्स टू मूव देम इन द एयर. एक तो उनमें विंग्स लगे होते हैं जो उन्हें टेक ऑफ करने में हेल्प करते हैं, और इन एरोप्लेन्स के अंदर एंजिन्स लगे होते हैं जो उन्हें हवा में मूव करने में हेल्प करते हैं, ठीक है, और उन एंजिन्स को ऑपरेट करने के लिए ऑब्वियसली इन द एरोप्लेन देयर आर पायलट्स. वी नो पायलट्स आर द पर्सन people who work in the aircraft sector, aeroplane sector, aviation industries, basically it is known by the term aviation industries, okay, that deals with aeroplane or means of air transport. Okay, so pilots and all that, they move the engines, and likewise the aeroplane move in the air lifting the passengers. Now propeller and jet engines push air backward, which in turn pushes the aircraft forward. Okay, ab in aeroplanes mein propeller named machine is also fit. Now what is propeller? It is a device which turn round very fast. Propeller ek aisa device hai jo bahut tezi se gol gol ghoomta hai, theek hai, isme blades like parts lage hote hain, theek hai, pankhe like blades means jaise hamare pankhon ke, hamare ghar mein jo ceiling fan hoti hai uske jo blades hote hain, to in propellers mein bahut sharp metal ke blades fit hote hain jo bahut tezi se round round ghoomte hain jab aeroplane ki engine start hoti hai. Okay, to ye jo propeller aur jet engines lage hote hain in aeroplanes mein, okay, and somewhere this is the structure where this propeller and jet engines, they are fit. Okay, these are the two propellers,
this red color structure which you are seeing in this aeroplane. Okay, these are the wings and these are the propellers. इनके अंदर ही वो propellers, वो metal blades fit होते हैं जो बहुत तेजी से round round घूमते हैं. Okay, और उसकी वजह से propellers और engines, jet engines जो इन aeroplanes में fit होते हैं, उनकी वजह से ये हवा को पीछे की तरफ ढकेलते हैं. They push the air backward और जिसकी वजह से जो aircraft है वो आगे की तरफ move करता है. Okay, when you will go in higher classes in science, you will study that Newton's third law that for every action there is an equal and opposite reaction. Okay, हम कोई भी action करते हैं उसके बदले में एक equal और opposite reaction भी मिलता है. तो जैसे ही ये propeller और jet engine round round जब ये propellers move करते हैं तो ये हवा को पीछे की तरफ धकेलते हैं और because of that, in turn of that और उसके reaction के तौर पे, okay, उस aspect में the aeroplane moves forward. जो एरोप्लेन है, एयरक्राफ्ट है, वो आगे की तरफ मूव होती है. ओके, कंट्रोल्स ऑन द फ्लाइट डेक और कॉकपिट मूव फ्लैप्स विंग फ्लैप्स मूव फ्लैप्स द विंग्स एंड टेल टू मेक द एरोप्लेन क्लाइंब डिसेंड और टर्न. अब एरोप्लेन को ये सारे फंक्शंस करने होते हैं, उसे चढ़ना होता है, डिसेंड मीन्स उसे उतरना होता है, और कई बार उसे टर्न भी करना होता है, अपने डायरेक्शंस भी चेंज करना होता है, मुड़ना होता है. तो इसके लिए क्या मशीनरीज है, क्या हेल्प करता है, तो कंट्रोल्स ऑन द फ्लाइट डेक. नाउ व्हाट इज फ्लाइट डेक? इट इज एन एरिया एट द फ्रंट ऑफ अ लार्ज प्लेन वेयर पायलट सिट्स, और वी कैन ऑल्सो कॉल्ड इट कंट्रोलिंग यूनिट ऑफ अ प्लेन. ओके, फ्लाइट डेक और कॉकपिट वो एरिया होता है एरोप्लेन का जहां पे वी कैन से दिस एरिया वेयर द पायलट सिट्स एंड देयर इज द कंट्रोलिंग पैनल, कंट्रोलिंग यूनिट. ओके, बहुत सारे स्विचेस, बटन्स, लीवर्स वगैरह फिट होते हैं जिनको ऑपरेट करके द पायलट्स मूव ऑल दीज मशीनरी पार्ट्स लाइक प्रोपेलर्स, जेट इंजन्स. ओके, विच इन टर्न हेल्प द एरोप्लेन टू मूव. ओके, मूव फ्लैप्स, ऑल्सो फ्लैप्स को हम एलिवेटर्स भी कहते हैं. दीज आर ऑल्सो द मैकेनिकल और मशीनरी पार्ट्स विच इज फिटेड इन द विंग्स ऑफ द एरोप्लेन. ओके, एंड इसको हम एलिवेटर्स भी कहते हैं. फ्लैप्स आर ऑल्सो कॉल्ड एलिवेटर्स एज दे इनेबल द प्लेन टू गो अप एंड डाउन थ्रू एयर, टू गो अप एंड डाउन थ्रू द एयर. तो ये जो फ्लैप्स, इनका क्या फंक्शन है, इन्हें हम एलिवेटर्स भी कहते हैं क्योंकि ये एरोप्लेन को हेल्प करते हैं ऊपर और नीचे जाने में हवा में. ठीक है, टू टेक ऑफ एंड टू फ्लाइट को उड़ने में एंड टू लैंड इन द लैंडिंग ऑफ द प्लेन. ओके, सो फॉर ऑल दीज फंक्शंस दीज कंट्रोल्स ऑन द फ्लाइट डेक, मतलब जितने भी कंट्रोलिंग पैनल्स, कंट्रोलिंग बटन्स होते हैं एरोप्लेन के फ्रंट पार्ट में, फ्रंट एरिया में, ठीक है, जहाँ पे पायलट बैठते हैं, उसे कंट्रोलिंग यूनिट ऑफ अ प्लेन भी कहते हैं. तो इट मूव फ्लैप्स द फ्लैप्स इन द विंग्स, विंग्स में जो फ्लैप स्ट्रक्चर फिट होता है जो अप एंड डाउन मूवमेंट कर सके, एरोप्लेन को हवा में ऊपर और नीचे लेके जा सके. एंड टेल टू मेक द एरोप्लेन क्लाइंब डिसेंड और टर्न, और एरोप्लेन की जो टेल पार्ट है, एज यू कैन सी हियर इन दिस पिक्चर, ओके, दिस इज द टेल. ओके, दिस इज द टेल पार्ट. तो इन सब के मूवमेंट होने के लिए इन सब में मशीनरी पार्ट फिट होते हैं, जिसे जो कॉकपिट में बैठा हुआ पायलट है, ओके, इन दैट एरिया, इन द फ्रंट एरिया द पायलट इज सिटिंग एंड देयर इज द कंट्रोलिंग पैनल, कंट्रोलिंग यूनिट विच इज ऑपरेटिंग ऑल दीज डिफरेंट पार्ट ऑफ द एरोप्लेन. ओके, to help the aeroplane climb, climb means chadna, descend, utarna or turn, mudna. Okay, next is the yes, next topic is electronics, ELEC, electronics, electronics. Many modern machines are either electronic or electric. Yes, बहुत सारे मॉडर्न मशीन्स इलेक्ट्रॉनिक हैं या इलेक्ट्रिसिटी से ऑपरेट होते हैं. इलेक्ट्रॉनिक मशीन्स मीन्स लाइक कैलकुलेटर, डिजिटल कैलकुलेटर, लाइक आवर इलेक्ट्रॉनिक गैजेट्स लाइक लैपटॉप, मोबाइल, सेलफोन, टैबलेट्स एक्सेट्रा. ओके, वंस वी नीड टू चार्ज देम, ओके, दे आर हैविंग चार्जिंग पॉइंट्स, तो हमें उन्हें चार्ज करना होता है एंड देन वी कैन, आफ्टर रिमूविंग फ्रॉम देम फ्रॉम द चार्जिंग पॉइंट, वी कैन ऑपरेट देम. एंड सम मशीन्स आर इलेक्ट्रिक, मीन्स व्हेनेवर दे हैव टू ऑपरेट दे नीड इलेक्ट्रिसिटी to run, okay? For example, mixer grinder, for example, oven, for example, refrigerator, okay? For example, juicer machine, electronic juicer machine, okay? So when we want to operate them, we have to switch it on. We have to fit their plugs in the switchboard and then we have to switch their button on. Then with the help of electricity, these machines like oven, mixer grinder, okay?
सीलिंग फैन डीज ऑपरेट. सो इलेक्ट्रॉनिक मशीन्स सच एज कैलकुलेटर्स, माइक्रोवेव ओवन्स और कंप्यूटर्स हैव स्पेशलाइज्ड पार्ट्स दैट हेल्प टू कंट्रोल द मशीन. तो ये जो इन्हें हम इलेक्ट्रॉनिक या इलेक्ट्रिकल बोथ मशीन्स कह सकते हैं, ठीक है. इलेक्ट्रॉनिक का मतलब हो गया बेटा द मशीन्स विच नीड द हेल्प ऑफ इलेक्ट्रिसिटी टू ऑपरेट. ऐसे मशीनरी पार्ट्स, ऐसे मशीन्स जिनको ऑपरेट करने के लिए, जिनको फंक्शन करने के लिए इलेक्ट्रिसिटी की हेल्प की रिक्वायरमेंट है. दे कैन रन विद द हेल्प ऑफ इलेक्ट्रिक सप्लाई बाय स्विचिंग इट ऑन और बाय कनेक्टिंग देम विद द इलेक्ट्रिकल स्विचेस, इलेक्ट्रिक सप्लाईज. सो जो इलेक्ट्रॉनिक मशीन्स हैं जैसे कि कैलकुलेटर हो गया, माइक्रोवेव ओवन्स हो गए या कंप्यूटर्स हो गए हमारे घरों में, दे हैव स्पेशलाइज्ड पार्ट्स दैट हेल्प टू कंट्रोल द मशीन. तो इन मशीन्स के अंदर कुछ स्पेशलाइज्ड पार्ट्स फिक्स होते हैं, ठीक है, इनबिल्ट होते हैं. इन मशीन्स के अंदर कुछ मैकेनिकल और इलेक्ट्रॉनिक पार्ट्स लगे होते हैं जो उन्हें, जो उन मशीन्स को कंट्रोल करते हैं और उन्हें फंक्शन करने में हेल्प करते हैं. ओके, नेक्स्ट इज द कंस्ट्रक्शन मशीन्स. कंस्ट्रक्शन मशीन मीन्स दोज काइंड ऑफ मशीन्स, बिग एंड लार्ज मशीन्स विच आर यूज एट द कंस्ट्रक्शन साइट. जहाँ पे कोई बिल्डिंग बन रही हो, कोई हाउसिंग कॉम्प्लेक्स बन रहा हो, कोई शॉपिंग मॉल्स वगैरह बन रहे हो, कोई हाईवेज वगैरह बन रहे हो, ब्रिजेस पुल वगैरह बन रहे हो, तो उस साइट पे, उस जगह पे जो मशीन्स यूज होते हैं उन्हें हम कंस्ट्रक्शन मशीन्स कहते हैं. द बेस फॉर न्यू रोड्स एंड बिल्डिंग्स यूजली रिक्वायर्स लॉट्स ऑफ अर्थ टू बी डग एंड हेवी लोड्स टू बी लिफ्टेड. द मीनिंग ऑफ दिस लाइन इज कि जब भी कोई नई सड़क बनती है या कोई नई बिल्डिंग बनती है तो उसका जो बेस होता है, जो उसकी न्यू होती है, ओके, जो हिंदी में हम कहते हैं ना घर की न्यू पढ़ना, तो जो उसका बेस होता है, जो सबसे बॉटम या जो उसका सबसे स्ट्रॉन्गेस्ट पॉइंट होता है, जो उसकी न्यू होती है, द बेस नई सड़कों के लिए या नई बिल्डिंग के लिए, उसके लिए क्या जरूरत होती है, लॉट्स ऑफ अर्थ टू बी डग, मतलब पृथ्वी में बहुत ज्यादा गड्ढा करना पड़ता है, पृथ्वी को बहुत ज्यादा खुदाई करनी पड़ती है और उनकी नींव फिक्स करनी पड़ती है, उनकी नींव डालनी पड़ती है जो भी नई सड़क बनती है या नई बिल्डिंग्स बनते हैं. और इसके लिए बहुत सारे हैवी लोड्स, बहुत सारे भारी, हैवी मीन्स हैवी वेट, ओके, हैवी इन वेट ऑफ मच वेट, ज्यादा भारी भारी जो लोड्स होते हैं उन्हें उठाना पड़ता है एट दिस कंस्ट्रक्शन साइट्स. तो इसके लिए किस चीज़ की रिक्वायरमेंट है, कंस्ट्रक्शन मशीन्स के लिए, क्योंकि जब भी हमने भी पढ़ा कि जब भी कोई नई सड़क या नई बिल्डिंग बनती है तो उसके बेस के लिए, उसकी न्यू के लिए हमें बहुत सारी पृथ्वी को खोदना पड़ता है, जमीन में बहुत ज़्यादा गड्ढे करने पड़ते हैं, और जमीन में गड्ढे करने के बाद जो भी वहां से मटीरियल्स निकल रहे हैं, पत्थर निकल रहे हैं, बड़े बड़े रॉक पीसेस निकल रहे हैं, या फिर हमें जिस चीज़ से नींव बनानी है, चाहे हमें पत्थर को लेवलिंग करनी हो या वहां पे जो भी छोटे छोटे जो कंकड़ पत्थर हैं जिसको लेवल करके एक वी आर कंस्ट्रक्टिंग द रोड्स, वी आर मेकिंग द बेस ग्राउंड फॉर द रोड्स एंड बिल्डिंग्स, तो उन सब चीज़ों को उठाने के लिए, लिफ्ट करने के लिए हैवी, क्योंकि वो काफ़ी भारी होते हैं, हैवी लोड्स होते हैं, तो उनके लिए भी कंस्ट्रक्शन मशीन्स की रिक्वायरमेंट होती है. मड, रॉक्स एंड सॉइल आर शिफ्टेड बाई एक्सकेवेटर्स एंड डंपर ट्रक्स विच हैव पावरफुल इंजन्स टू मूव देम अलोंग. अब जब हम पृथ्वी की खुदाई करेंगे तो उसमें से दीज थिंग्स विल कम आउट, ओके, इनसाइड द अर्थ मड इज प्रेजेंट, रॉक्स आर प्रेजेंट, बड़े बड़े चट्टान और पत्थर प्रेजेंट होते हैं, बहुत सारी मिट्टी भी निकलती है, तो उनको शिफ्ट करना होता है दूसरे जगह पे, ठीक है, ताकि उस जहाँ पे हमने खुदाई करी है वहां पे हम नींव डाल सके अपने नए सड़क की या नए बिल्डिंग्स या नए हाउसेस जो हम बना रहे हैं. तो उसके लिए एक्सकेवेटर मशीन्स होते हैं और डंपर ट्रक्स होते हैं, ओके, जिनके अंदर पावरफुल इंजन्स, बहुत पावरफुल इंजन्स, यू कैन सी द पिक्चर ऑल्सो, दिस इज द डंपर ट्रक, ओके, एंड दिस इज द मशीनरी पार्ट जो सॉइल को या मड को या रॉक्स को उठाने में, लिफ्ट करने में और उसे कहीं जाकर डंप करने में, कहीं किसी और प्लेस में जाकर उसे गिराने में हेल्प करते हैं. तो ये सारे पावरफुल मशीन्स इन एक्सकेवेटर्स और डंपर ट्रक्स में फिट होते हैं, जो चीज़ों को अपने साथ मूव करने में हेल्प करते हैं. विच थिंग्स वी आर टॉकिंग अबाउट, द थिंग्स विच हैव बिन कम आउट आफ्टर द एक्सकेवेशन ऑफ द अर्थ, आफ्टर वी हैव डग द अर्थ, देन दीज थिंग्स लाइक मड, rocks and soil, they have come out. So certain machines are required to lift them up and to for dumping of these materials. So these machines are named as excavators and dumper trucks. Or in excavators or dumper trucks like machines mein bahut sare they have powerful engines to move them along. Or in dumper trucks or excavator machines mein powerful engines fit hote hain, machinery part hoti hai jo fit hoti hai, jo इन ट्रक्स को, एक्सकेवेटर्स को मूव करने में हेल्प करती है और उनको, उनका फंक्शन करने में असिस्ट करती है.
Some parts of these machines are hydraulic. H Y D R A U L I C. Hydraulic is a term associated with water. Okay, or pneumatic. और उसे हम pneumatic भी कह सकते हैं. Both have the same sense. Both meaning of both the terms are same. And the meaning of hydraulic or pneumatic. Here the P is silent. We will pronounce it pneumatic. N-E-U, new, M-A-T-I-C, matic, pneumatic. That meaning is operated by water or another liquid moving through pipes. किसी पानी से ऑपरेट होना या किसी अदर लिक्विड लाइक मटेरियल्स, लिक्विड लाइक फ्यूल से ऑपरेट होना जो पाइप से मूव कर रहे होते हैं. ओके, क्योंकि ये पानी और लिक्विड जो है पाइप के थ्रू सप्लाई किए जाते हैं इन मशीनरी पार्ट्स में. दैट्स व्हाई दे आर टर्म्ड हाइड्रोलिक और न्यूमैटिक. सो सम पार्ट्स ऑफ दीज मशीन्स आर, मतलब ये जो मशीन्स की हमने बात की, दैट इज एक्सकेवेटर्स और डंपर ट्रक्स और अदर सच मशीन्स विच आर यूजिंग एट द which are being used at the construction sites where the construction of road या construction of new buildings, new roads, new houses they are going on. तो वहाँ पे कुछ machines ऐसे होते हैं जिनके वो part जो है वो operative part उन machines के hydraulic होते हैं या pneumatic होते हैं. उनको operate करने के लिए water की requirement है जो कि हम pipes के through उनको supply करते हैं. Okay, construction workers also use hand operated machines such as wheelbarrows. अब जो कंस्ट्रक्शन वर्कर्स कौन है, दीज आर दोज पीपल, दोज हु आर वर्किंग एट द कंस्ट्रक्शन साइट्स, दोज हु आर हेल्पिंग इन द बिल्डिंग ऑफ द न्यू रोड्स और न्यू बिल्डिंग्स. तो वो कुछ हैंड ऑपरेटेड मशीन्स भी यूज करते हैं. हैंड ऑपरेटेड मशीन्स मीन्स जिसको वो अपने हाथों से खींच सके, पुल या पुश कर सके, दोज आर नोन एज हैंड ऑपरेटेड मशीन्स. और ऐसे सच मशीन का वन ऑफ द एग्जाम्पल इज व्हील बैरोज. नाउ व्हाट इज द मीनिंग ऑफ व्हील बैरोज, जिसे हम हिंदी में एक पहिया थेला भी कहते हैं. ठीक है, जिसमें एक ही चक्का लगा होता है और उसके एक हैंडल होती है जिसे वो जो लेबर्स होते हैं, जो कंस्ट्रक्शन वर्कर्स होते हैं, उसे पुश कर रहे होते हैं अपने हाथ से. ओके, व्हील बैरोज अ टाइप ऑफ स्मॉल कंटेनर विथ वन व्हील एंड टू हैंडल्स यूज्ड फॉर कैरिंग थिंग्स. तो एक छोटा सा कंटेनर लाइक मशीन है, हैंड ऑपरेटेड मशीन है, जिसमें एक चक्का लगा होता है, वन व्हील है एंड इसके दो हैंडल्स लगे होते हैं. उन हैंडल्स को पकड़कर जो कंस्ट्रक्शन वर्कर्स हैं उस मशीन को, उस व्हील बैरो को पुश या पुल कर रहे होते हैं. और ये फॉर कैरिंग थिंग्स, मतलब लोड्स को कैरी करने के लिए, छोटे मोटे जो लोड्स हैं उन्हें कैरी करने के लिए फ्रॉम वन प्लेस टू अनदर दीज व्हील बैरो मशीन्स आर बीइंग यूज्ड बाय द कंस्ट्रक्शन वर्कर्स. नेक्स्ट सब टॉपिक इज अबाउट फार्म मशीन्स. There are machines to work every job on the farm. अब every job मतलब जो agricultural land पे, farm land पे different types of, आपने पढ़ा है ना, different steps of agriculture like ploughing, like manuring, irrigation, then harvesting of the crops, then spraying of pesticides, insecticides. So these are the sowing of the seeds. So these are the different jobs which are being performed, which are being done on the agricultural lands. And then only there is crop productivity. So growing of crops is not an easy task. It also involves lots of steps. And nowadays so many modern and scientific tools and techniques, they are available, which can assist a farmer in their agricultural work. Okay? तो बहुत सारे machines हैं जो farm में बहुत सारे जो job होते हैं, बहुत सारे जो काम होते हैं, जैसे कि ploughing, harvesting, thrashing. It is not thrashing. In place of A, there will be E. Okay, this spelling is wrong. Threshing, seeding and watering to fertilizing crops. मतलब जो हमारी फसलें होती हैं, उन्हें plow करना होता है. सबसे पहले plow means loosening of the soil. मिट्टी को loose करना होता है. For that, tractors and other machines are being used. Then harvesting. Harvesting का मतलब पके हुए फसलों की कटाई. Once the crop has been grown fully, it has been reaped. Reap means फसलों का पकना. R-E-A-P, reap. और जब फसलें फुली ग्रोन अप हो जाते हैं, मैच्योर्ड हो जाते हैं, ठीक है, तो उनकी जो कटाई होती है, फसलों की कटाई. थ्रेशिंग मीन्स फसलों को जो सीड्स होते हैं, जो ग्रेन्स होते हैं लाइक वीट एंड राइस, उनको अलग करना उनके शैफ से, उनके प्लांट पार्ट से, ठीक है, दैट इज थ्रेशिंग. देन सीडिंग मतलब बीज को बोना, दैट इज सोइंग ऑफ द क्रॉप्स. एंड वाटरिंग मीन्स इरीगेशन. वी ऑल नो दैट क्रॉप्स ऑल्सो नीड वाटर टू ग्रो. टू फर्टिलाइजिंग क्रॉप्स, और हमें अपने क्रॉप्स को टू प्रोटेक्ट देम फ्रॉम इंसेक्टिसाइड्स, फ्रॉम पेस्टिसाइड्स, वी नीड फर्टिलाइजर्स ऑल्सो. ओके, तो फर्टिलाइजिंग क्रॉप्स. अ ट्रैक्टर प्रोवाइड्स द पावर टू ऑपरेट द मशीन्स दैट डू दीज डिफरेंट जॉब्स. तो एक ट्रैक्टर जो है
उसके अंदर बहुत सारे मशीन्स फिट होते हैं और ट्रैक्टर जो है उसकी जो इंजन है वो पावर प्रोवाइड करती है ताकि ये मशीन फंक्शन कर सके, ऑपरेट हो सके और ये डिफरेंट टाइप्स ऑफ जॉब्स को परफॉर्म कर सके, लाइक द प्लॉइंग, हार्वेस्टिंग, थ्रेशिंग, सीडिंग एंड वाटरिंग टू फर्टिलाइजिंग द क्रॉप्स. ओके, फार्मर्स यूज मेनी डिफरेंट मशीन्स टू मेक देयर जॉब्स ईजियर एंड क्विकर. और इसके अलावा भी जो किसान है वो बहुत सारे डिफरेंट टाइप्स ऑफ मशीन्स को यूज करते हैं जिससे कि जो उनका काम है, जो उनका जॉब है, किस जॉब की हम बात कर रहे हैं, द जॉब्स लाइक प्लॉइंग, हार्वेस्टिंग, थ्रेशिंग, सीडिंग एंड वाटरिंग टू फर्टिलाइजिंग द क्रॉप्स, दीज आर ओनली द जॉब्स विच अ फार्मर कैन डू और विच अ फार्मर डज ऑन हिज एग्रीकल्चरल लैंड, ऑन हिज फार्म लैंड. ओके, तो इन सब जॉब्स को इजियर मतलब आसान और जल्दी से करने के लिए फार्मर्स डिफरेंट डिफरेंट टाइप्स ऑफ मशीन्स यूज करते हैं. और मोस्ट ऑफ द मशीन्स दे आर बीइंग प्रोवाइडेड बाय द ट्रैक्टर ओनली बिकॉज ट्रैक्टर इज हैविंग हैवी पावर मशीन्स इनबिल्ट, उसके अंदर हैवी पावरफुल मशीन लगी होती है, मशीनरी पार्ट्स होते हैं जो इन सारे फंक्शंस को, इन डिफरेंट जॉब्स को करने में हेल्प करते हैं. Nowadays, automatic milk machine is used to extract milk from dairy animals. Extract का मतलब होता है to take out. ठीक है, किसी चीज को extract करना मतलब वहां से निकालना, to take out. तो अब बहुत सारे आज के time में, nowadays means in present time, in modern time, automatic milk machine. मतलब पहले तो लोग हाथ से गाय का दूध निकालते थे, but अब उसके लिए भी in place of that, नाउ देयर आर ऑटोमेटिक मिल्क मशीन. अब ऑटोमेटिक मीन्स होता है जो अपने आप फंक्शन कर सके. ओके, तो ऑटोमेटिक मिल्क मशीन आ गई है जो डेयरी एनिमल्स, डेयरी एनिमल्स मीन्स दोज एनिमल्स विच कैन गिव मिल्क लाइक काउ, बफलो, गोट, कैमल एक्सेट्रा. ओके, सो उन एनिमल्स में से दूध को निकाल सके, इसके लिए ऑटोमेटिक मिल्क मशीन आर ऑल्सो बींग यूज नाउअडेज. एंड यू कैन सी द पिक्चर ऑफ ट्रैक्टर इन दिस फाइल पिक्चर which is working on the agricultural land or the farms. These lands are known as farmlands or farms, simply farms, where the agricultural practices are done, where crops are grown. Next topic is about production machines. Production machines make things such as cloth and cars. Yes, production machines, they are mostly fitted or found in the industrial units or in the factories, okay, where the large number of goods are being manufactured or are being produced. तो प्रोडक्शन मशीन्स बनाती हैं चीजों को, जैसे कि हमारे कपड़े या जो कार्स वगैरह हैं वो. सम प्रोडक्शन मशीन्स चेंज द शेप ऑफ मटेरियल्स बाय कटिंग और बेंडिंग देम. कुछ जो प्रोडक्शन मशीन्स होती हैं वो मटेरियल्स, जो भी वहां पे चीजें होती हैं उनके शेप को, उनके जो आकार होती है, जो मटेरियल्स का शेप होता है, उसको चेंज करती है. कैसे? बाय कटिंग और बेंडिंग देम, उन्हें कट करके या उन्हें बेंड करके, मोड़ के. ठीक है, ऑब्वियसली व्हेन वी विल कट समथिंग, व्हेन वी विल बेंड और ट्विस्ट एंड टर्न समथिंग, देन ओनली द शेप ऑफ अ मटेरियल विल बी चेंज्ड. तो फॉर दैट कुछ मशीन्स, कुछ प्रोडक्शन मशीन्स ऐसा काम करने के लिए उन इंडस्ट्रीज और फैक्ट्रीज में प्रेजेंट होती हैं. ओके, विच कैन चेंज द शेप ऑफ द मटेरियल्स बाय इधर कटिंग और बेंडिंग देम. अदर्स मिक्स और फिट मटीरियल्स टुगेदर. कुछ और प्रोडक्शन मशीन्स होते हैं जो मटीरियल्स को मिक्स करते हैं एक दूसरे के साथ या उन्हें फिट करते हैं साथ में. ओके, they all do jobs more quickly and more accurately. Accurately का मतलब होता है correctly, बिल्कुल सही तरीके से, जिसमें errors के chances बिल्कुल भी ना हो या बिल्कुल negligible हो, बहुत सही तरीके से, exactly मतलब बहुत अच्छे से काम करना. तो they all do, ये जितने भी machines है वो सब काम करती हैं काफी जल्दी से, more quickly और बहुत सही से. ठीक है, more accurately than they could be done by hand. हम अपने हाथों से जितना एक्यूरेटली और जल्दी काम नहीं कर सकते, उतना ये प्रोडक्शन मशीन्स जो डिफरेंट फैक्ट्रीज और इंडस्ट्रियल यूनिट्स में पाई जाती हैं, जो वहाँ पे प्रेजेंट होती हैं फॉर मेकिंग डिफरेंट टाइप्स ऑफ प्रोडक्ट्स, डिफरेंट टाइप्स ऑफ गुड्स और मटेरियल्स और थिंग्स लाइक क्लोथ, कार्स, देयर डिफरेंट पार्ट्स. ओके, चेंजिंग और कटिंग ऑफ द डिफरेंट मटीरियल्स, चेंजिंग एंड कटिंग ऑफ डिफरेंट मटीरियल्स फॉर मेकिंग अ चेंज इन देयर शेप्स एंड देन फिटिंग और कलेक्टिंग ऑफ दोज मटीरियल्स टुगेदर. Okay, assembling of the different machinery parts. So for all these things, to perform all these different types of tasks or jobs, different types of production machines are found in the factories or industries. Okay, और ये जो है काम को काफी जल्दी और accurately कर लेती है in comparison to the man. Okay, इंसान जिस speed से काम करेंगे या इंसानों के काम करने के में chances of errors are also there. ठीक है, गलती की संभावना, गलती के चांसेस होते हैं, बट इट इज नॉट हैपनिंग विद दिस प्रोडक्शन मशीन्स. मोस्ट ऑफ द मशीन्स, मोस्ट ऑफ द टाइम्स दे डू द वर्क, दे डू द जॉब क्विकली एंड एक्यूरेटली.
नाउ द नेक्स्ट टॉपिक इज ऑल्टरनेट सोर्सेस ऑफ एनर्जी, कि हम और क्या सोर्सेस ऑफ एनर्जी ढूंढ सकते हैं. ठीक है, ऑल्टरनेट मीन्स दूसरे क्या विकल्प हो सकते हैं, व्हाट आर द अदर ऑप्शंस, स्रोत हो सकते हैं एनर्जी के, ताकत के, पावर के. सो विथ द इंक्रीज इन पॉपुलेशन द डिमांड्स फॉर वेरियस टाइप्स ऑफ फ्यूल हैज इंक्रीज्ड. यस, जैसे जैसे जनसंख्या बढ़ रही है तो डिमांड, लोगों की जो मांग है, डिमांड मीन्स मांग, वेरियस टाइप्स ऑफ फ्यूल, अलग अलग तरीके के जो फ्यूल हैं उसकी डिमांड भी बढ़ रही है. द रिसोर्सेज आर लिमिटेड बट वी नो दीज फ्यूल्स इन द फॉर्म ऑफ कोल, पेट्रोलियम, डीजल, ओके, दीज वाटर, वाटर वी कैनॉट काउंट इन द लिमिटेड रिसोर्सेज, मेनली द मिनरल रिसोर्सेज, ओके, लाइक कोल, पेट्रोलियम, दीज रिसोर्सेज आर लिमिटेड. लिमिटेड मीन्स ये सीमित है, इनकी जो प्रेजेंस है हमारे प्लैनेट अर्थ पे, दे आर वेरी लिमिटेड, दे आर प्रेजेंट इन लिमिटेड अमाउंट. दस वी नीड टू डेवलप अदर रिसोर्सेज लाइक विंड पावर, वाटर एंड सोलर पावर टू प्रोवाइड अस इनफ फ्यूल. तो इसीलिए हमें अब ऑल्टरनेट सोर्स ऑफ एनर्जी की जरूरत है, हमें जरूरत है, वी नीड टू डेवलप, हम दूसरे रिसोर्सेज को डेवलप करें, उनसे एनर्जी एक्सट्रैक्ट करने की कोशिश करनी चाहिए अब. जैसे कि जो विंड पावर है, यू मस्ट हैव स्टडीड अबाउट द विंड मिल्स, ओके, विंड मिल्स आर द मशीन्स विच यूजेस द पावर ऑफ मूविंग विंड टू प्रोड्यूस इलेक्ट्रिसिटी. सॉरी किड्स. एंड देन वाटर, बाई यूजिंग वाटर वी कैन जनरेट हाइड्रो इलेक्ट्रिसिटी एंड सोलर पावर. ओके, सोलर पावर मीन्स द हीट एंड लाइट एनर्जी ऑफ द सन, दैट इज नोन एज सोलर पावर, टू प्रोवाइड अस इनफ फ्यूल, ताकि वो हमें इनफ फ्यूल प्रोवाइड कर सके. इसके लिए अदर रिसोर्सेज, ऑल्टरनेट रिसोर्सेज इन द फॉर्म ऑफ विंड पावर, वाटर एंड सोलर पावर इज नाउ बींग डेवलप्ड इन विलेजेस. गोबर गैस और बायोगैस प्लांट्स आर बिकमिंग पॉपुलर. तो विलेजेस में गोबर गैस, बेटा काउडंग को हिंदी में गोबर कहते हैं, तो दैट प्लांट इज ऑल्सो नोन बाय द नेम गोबर गैस और बायोगैस प्लांट्स. यू कैन सी इन द फाइल पिक्चर ऑल्सो, दिस इज द डायग्राम, दिस इज द फाइल पिक्चर ऑफ अ गोबर गैस और बायोगैस प्लांट. और इसके अंदर होता क्या है, इन दीज प्लांट्स देयर इज ह्यूज डग, एक बहुत बड़ा पिट, जिसे हम गड्ढे को पिट भी कहते हैं, PIT. तो अ ह्यूज पिट इज मेड इन द अर्थ. ओके, जमीन में बहुत बड़ा गड्ढा कर दिया जाता है और उसमें जो काउडंग है, ओके, गाय का जो गोबर है, अलॉन्ग विद द मैन्योर्स, अलॉन्ग विद द किचन वेस्ट, अलॉन्ग विद द ग्रीनरी वेस्ट, प्लांट्स वेस्ट लाइक ड्राई एंड डेड प्लांट्स, लीव्स, स्टेम्स, इन सब को भी डाल दिया जाता है. ठीक है, एंड दे आर लेफ्ट ओवर देयर फॉर फ्यू मंथ्स सो दैट दे कुड डिकम्पोज. माइक्रो ऑर्गेनिज्म जो प्रेजेंट होते हैं सॉइल में, वो उनको डिकम्पोज करने में हेल्प करते हैं. एंड आफ्टर फ्यू मंथ्स दीज काउडंग प्लस जो हमने वेस्ट मटीरियल्स डाला है इन द फॉर्म ऑफ डेड एंड ड्राई पार्ट्स ऑफ लीव्स, स्टेम्स, वो कन्वर्ट हो जाते हैं मैन्योर में. ओके, और उनमें से एक गैस भी रिलीज होती है जिसे हम यूज कर सकते हैं टू ऑपरेट फॉर कुकिंग ऑफ फूड ऑन अ स्मॉल स्केल. जो गैस इसमें बनती है, इस बायोगैस प्लांट में, उसे यूज किया जा सकता है टू डू स्मॉल मैकेनिकल वर्क. छोटे छोटे मशीनरी को मूव करने में, ऑपरेट करने में इस गैस को भी यूज किया जा सकता है. ठीक है, सो इस बायोगैस प्लांट से एक तो हमें नेचुरल मैन्योर मिल रहा है, ठीक है, और दूसरा उसमें गैस रिलीज होती है, क्योंकि जब ये चीजें सड़ती गलती है विद द हेल्प ऑफ माइक्रो ऑर्गेनिज्म प्रेजेंट इन द सॉइल, तो दे आर रिलीजिंग वन गैस ऑल्सो. ओके, दे आर इनसाइड दिस पिट. तो उस गैस को पाइपलाइंस के थ्रू सप्लाई किया जा सकता है इन द रूरल और विलेजेस सेक्टर्स, इन द होम्स ऑफ द विलेजेस, ओके, सो दैट दे कैन डू देयर स्मॉल फंक्शंस. सो इन विलेजेस गोबर गैस और बायोगैस प्लांट्स आर बिकमिंग पॉपुलर. तो विलेज एरियाज में, गाँव में ये गोबर गैस प्लांट और बायोगैस प्लांट बहुत ही ज्यादा प्रसिद्ध हो रहे हैं, पॉपुलर हो रहे हैं. इन मेनी कंट्रीज एटमिक एनर्जी इज बींग डेवलप्ड. द नीड ऑफ द बिग मशीन्स हैज टू बी मेट एंड द मैन विल डेफिनेटली गेट सक्सेस इन फ्यूचर. बहुत सारे कंट्रीज में एटोमिक एनर्जी यूज की जा रही है, जिसे हम न्यूक्लियर पावर प्लांट कहते हैं. ठीक है, न्यूक्लियर पावर प्लांट में एटम्स को यूज करके एनर्जी प्रोड्यूस की जाती है, इलेक्ट्रिसिटी बनाई जाती है, और न्यूक्लियर पावर प्लांट में बहुत ह्यूज अमाउंट में, लार्ज क्वांटिटी में एनर्जी जनरेट किया जाता है. ठीक है, सो यू कैन सी द पिक्चर ऑफ न्यूक्लियर पावर प्लांट. ओके, एंड दिस इज द सोलर एनर्जी, दीज आर द सोलर बैटरीज, सोलर सेल्स होते हैं, जिसे हम अपने रूफ्स पे, घरों के छत पे या ऑफिस बिल्डिंग्स के छत पे लगाया जाता है, और ये सन की एनर्जी को गेन करके ड्यू टू द सन्स हीट एंड लाइट ये चार्ज हो जाते हैं, और फिर इनको, इनसे डिफरेंट इलेक्ट्रिकल इक्विपमेंट्स लाइक बल्ब्स, फैंस, ट्यूबलाइट्स, इनको कनेक्ट करके हम उन इलेक्ट्रिकल इक्विपमेंट्स को ऑपरेट कर सकते हैं. नाउ सोलर एनर्जी वो तो फ्री है, एंड इससे पॉल्यूशन भी क्रिएट नहीं होता. ठीक है, एंड देन दिस इज विंड एनर्जी, दीज आर द विंड मिल्स विच आर
यूजिंग द विंड एनर्जी टू ऑपरेट. ओके, तो आज के टाइम की ये जरूरत है कि हम बड़े बड़े मशीन्स को डेवलप करें, इन ऑल्टरनेट सोर्सेस ऑफ एनर्जी को यूज करें, तभी जाके और इसमें इंसानों को इन फ्यूचर सक्सेस जरूर मिलेगी. बिकॉज वी आर ट्राइंग अलॉट, एवरी कंट्री इज नाउ वर्किंग टुवर्ड्स डेवलपिंग देयर ऑल्टरनेट सोर्सेस ऑफ एनर्जी इन द फॉर्म ऑफ सोलर एनर्जी, विंड एनर्जी एंड यस बायोगैस प्लांट और वाटर एनर्जी एंड इवन द न्यूक्लियर पावर प्लांट. ओके, सो दैट्स ऑल फॉर टुडेज पार्ट, एक्सप्लेनेशन पार्ट ऑफ दिस चैप्टर वीडियो. ओके, नाउ द एक्सप्लेनेशन पार्ट इज ओवर एंड योर टास्क इज टू रीड द चैप्टर एटलीस्ट 2 to 3 times फॉर बेटर अंडरस्टैंडिंग. सो दैट्स ऑल फॉर टुडेज क्लास. थैंक यू फॉर द क्लास.